हे दोस्तों, आपके लिए लाया हूँ एक छोटा सा रिव्यू हमदर्द सादुरी के, जो कि 100 ml की पैक में आता है और जिसका कीमत है सिर्फ 46 रुपया, यानी कि 46 रुपीज़। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसका क्या क्या फ़ायदे हैं। सादुरी खांसी के लिए बरसों से आजमाया हुआ और शीघ्र प्रभावशाली शरबत है। ये सूखी और बलगमी खांसी, फेफड़ों में बलगम एकत्र होने, ब्रोंकाइटिस, बच्चों की खाली खांसी, नज़ला और जुकाम आदि में लाभदायक है। दोस्तों, ये जो सिरप है, ये आप टीबी के जो बीमारी वाले हैं, टीबी के जो रोगी है, उसको भी दे सकते हैं। ये तुरंत आराम देने वाला एक शरबत है, जिसका कीमत दूसरे शरबत से, दूसरा कफ सिरप से बहुत ही कम है। आप इसको घर में एक फाइल रख सकते हैं और ये बहुत जल्दी असर करता है। इसका इंग्रेडिएंट बहुत कम है पर ये जल्दी असर दिखाता है। दोस्तों, ये हमदर्द कंपनी से आता है। इसको आप कोई भी यूनानी दवाखाना से खरीद सकते हैं या फिर ऑनलाइन मंगा सकते हैं। तो इसको कैसे लेना है जान लेते हैं। आप इसको 3 बार दिन में लीजिए, 10 ml करके। बच्चे हैं तो 5 ml